अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है कि बहुत से भाई कहते हैं कि भाई हमारे सेटअप में छिपकली आ गई है, ये हमारे जो बजीज़ के जो अंडे हैं उनको नुकसान पहुँचा रही है, तो हमें से किस तरह बचा जाए। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको इसका इलाज बताने जा रहा हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर ये छिपकली आपके सेटअप में आ जाए तो आप इसको जो एग के शेल होते हैं, आप इसके आगे इनको आपके केज के इर्द गिर्द रख लें। इससे जो ये इसके अंडों से जो शेल होते हैं उससे ये छिपकली उनसे डरती है, फिर इसके बाद आपके सेटअप के पास नहीं आएगी। दोस्तों इस तरह आप अपने इर्द गिर्द रखें केजेस के, इंशाल्लाह वो आपकी बजीज़ के जो चीज़ होंगे अंडे उनको नुकसान नहीं पहुँचाएगी। दोस्तों इस तरह आप रखें, इंशाल्लाह आपको जो छिपकली होगी वो भाग जाएगी, दोबारा वापस नहीं आएगी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा, इस वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करना न भूलिएगा। दोस्तों तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।